देखिए है डीजल इंजन, देखिए ऊपर से वायर से कनेक्ट नहीं है, डीजल इंजन है। देखिए वहाँ से थोड़ा धुआं भी निकल रहा है, स्मोक निकल रहा है, बहुत ही मस्त दिख रहा है, बहुत ही सुंदर व्यू आ रहा है इसका। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, बहुत ही मस्त दिख रहा है। बहुत ही सुंदर सा वीडियो बन रहा है, वीडियो आ रहा है, एकदम एक नंबर का दृश्य है, देखने योग्य है। देखिए